गाइस अगर आप भी कभी चेना चाहेंगे तो इस फैमिली की तरह इस गेम को जरूर आजमाइएगा। दरअसल इस गेम में होता ही है कि एक पेप्सी का बोतल को सामने की ओर धकेल दिया जाता है। वह जिस वस्तु के सामने जाकर अट जाता है वह उस बंदे को मिल जाता है। इस गेम में सबसे पहले छोटा बच्चा आता है जो बहुत सारे गिफ्ट को चूज करता है, इसे बहुत सारे गिफ्ट को दे दिया जाता है और ये बच्चा आश्चर्यचकित हो जाता है। फिर ये लड़का आता है जो पनिशमेंट के सामने चूज करता है, इसको फेस करके को लगा दिया